अब कॉम्प्लान पी के कहाँ जाना है मुझे? मेरे बराबर आओ। आपके ही बराबर है, आपके ही बराबर है, देखिए। फिर भी कॉम्प्लान पियो कॉम्प्लान। मम्मी को फोन करके बोलेंगे मम्मी कॉम्प्लान ना नहीं पिलाया गया था, हॉर्लिक्स पिलाया गया था, हम लोगों को कॉम्प्लान नहीं पिलाया गया था। हेलो, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। और आज दिन है ट्यूसडे और अभी सुबह 10 बज रहे हैं। घर का सारा काम हो गया और आज बेटू नहीं है तो घर पे इतना शांति है और काम करने में इतना मजा आता है। कोई भी काम जिसको डेजी नहीं पता रहता है कौन सा डे। कभी कभी इंसान भटक जाता है क्योंकि हम लोग स्कूल नहीं जाते ना, इसलिए ऐसी गलती हो जाती है। तो सारा सब यही कह रहे हैं, अगर बेटू होता तो ये काम कर देता, वो काम कर देता। नहीं है, घर में बहुत शांति, सारा काम हो गया, पता नहीं चलता सारा काम कब हो जाता है। तो बस, और धूप कितनी तेज है, धूप बहुत तेज है इस वक्त। और 10 बज रहा है, घर का सारा काम कर लिया मैंने, बस जा रहे हैं नाश्ता करने क्योंकि मुझे भी अब लगी है भूख। अरे सुनो दही लकड़ पक्का खा गया और भुजिया का चिपकली खा गई। सुन रहे हैं? दही को लकड़ पक्का खिला रही है और भुजिया चिपकली खा गई। तो यहाँ मैंने बनाया आज धनिया की चटनी पीसी है और आलू की भुजिया और रोटी और दही। हमको तो ये नहीं दी थी ये सुनो ये हमको नहीं मिला था खाने को। हम आपको भूल गए देने के लिए, तो रखा ले ली होती ना। मेरी स्कूटी मुझे स्कूटी चलाना अगर आता तो भैया क्या पूछना था, गोदी में स्कूटी लेके कौन जाएगा। बस ये नहाने जा रही, सब लोग नहा धो चुके हैं, पूजा पाठ तो हो ही गया है और बस ये नहा लेंगे तो सारा काम फिनिश हो जाएगा। और इनको नहाने में वैसे ही 11। तो आइए आप सभी हमारे साथ नाश्ता कर लीजिए। मैं जा रही हूँ खाने क्योंकि मुझे बहुत ज़ोर से लगी है भूख। और बेटू नहीं है तो थोड़ा तो उदास लगता है, ये अच्छा तो नहीं लग रहा है, लेकिन ये है कि एटलीस्ट मुझे दिन का पूरे दिन का 2 से 3 घंटा मुझे मिल जाता है तो थोड़ा सा अच्छा भी लग रहा है अपने लिए। अच्छा, क्योंकि इस 2 घंटे में मैं बैठ के अपना एडिटिंग करती हूँ, क्योंकि ये समय एडिटिंग करने के लिए सही रहता है। जब वो नहीं रहता, वो जब रहता है तो ना फ़ोन छूने नहीं देगा, कुछ काम करने नहीं देगा। तो यहाँ खाने पीने के बाद मैं चली आई एडिटिंग करने के लिए। और नहीं रहता तो जल्दी से हो जाता है, क्योंकि वो रहता है ना तो बिल्कुल फ़ोन भी नहीं छूने देता है, किसी के पास बैठने भी नहीं देता है, ना ही हम लोगों को बात भी कर पाते हैं बैठ के। तो थोड़ा सा अच्छा लगता है और ज़रूरी भी है, खुद को भी थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है, उसे भी थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है घर में रह रहे कि वो भी थोड़ा सा बोर सा हो जाता है। और अपलोडिंग करने के बाद फिर जब ये आ गया तो उसके बाद मैंने इसे खाना वाना खिलाया था, नहला धुला कर सुला दिया। और ये शाम का है तो शाम को मैंने चाय वगैरह बनाया, फिर पूजा करके आई हूँ अभी। उसके बाद मैं खाने की तैयारी कर रही हूँ। और आजकल ना मैं खाना थोड़ा जल्दी ही बना लेती हूँ, कारण कि सुबह जल्दी मुझे उठना होता है और बिना 4 बजे उठे तो कोई काम ही नहीं होता है। अलार्म बज जाता है, फिर आप ज़रा सा भी आलस नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हम ज़रा सा भी अगर आलस करेंगे तो उसके बाद फटाक से सुबह हो जाते हैं। और आजकल जल्दी दिन हो जाता है और धूप में निकलने के बाद कोई काम नहीं होता। सुबह 6 बजते बजते मुझे घर का झाड़ू पोछा, जो बाहर का साफ़ सफाई होता है वो मुझे कर लेना है। और फिर बेटू के लिए भी मुझे टिफ़िन तैयार करना होता है, तो इसलिए मैं सुबह जल्दी उठती हूँ। तो जल्दी खा पी के अगर सोएंगे तो फिर जल्दी उठ पाएंगे। और वैसे भी बेड पे जाने के बाद तुरंत नींद तो आती है नहीं, टाइम तो लगता ही है नींद आने में। तो इसलिए और बेटू भी जल्दी सोएगा, क्योंकि जब तक मैं नहीं सोऊंगी वो सोएगा नहीं। अगर वो नहीं सोएगा तो सुबह जल्दी उठेगा कैसे। तो इसके लिए मुझे जल्दी से खाना बनाना है। कब से कह रहा था मम्मा कैट रो रही है, कैट रो रही है। उसको उसके साथ खेलने के लिए कभी कभी मन करता है कोई मेरे साथ खेले। और बच्चे तो घर में है नहीं तो फिर हम लोग ही इसके साथ थोड़ा थोड़ा कभी कभार खेल लेते हैं। तो बस यहाँ पे इसको यही झूला वगैरह झुला रहे थे, क्योंकि इसका मन नहीं लग रहा था, उदास बैठा था और कह रहा मम्मा कैट रो रही है। तो इसलिए थोड़ी देर मैंने गोद में इसको खिलाया थोड़ा सा, फिर हम लोगों ने झूला झुलाया। इस तरीके से कभी कभी इसका मन लग जाता है। वैसे मैं सोच रही हूँ इसके लिए मैं एक बैडमिंटन भी ले लूँ, थोड़ा सा इसका मन बहला रहेगा। और फुटबॉल वगैरह मंगवा दूँगी तो घर में ही खेलेगा, क्योंकि बाहर तो ये जा नहीं पाता है।
बाय। बर्थडे पार्टी में बाय बाय कर दो मम्मा को। अब लुक दो। बाय बाय कर दो मम्मा को। बाय बाय। तो अभी बस ये लोग जा रहे हैं, बगल में ही एक बर्थडे पार्टी है किसी का, तो बस वहीं जा रहे हैं ये लोग होके। जब तक वहाँ से आते हैं तब तक मैं घर का सारा काम निपटा लेती हूँ, जो थोड़े बहुत काम बचे हैं वो भी कर लूँगी तो अच्छा रहेगा। और वैसे भी बैठ के बोर ही होना है तो उससे अच्छा है कि थोड़ा बहुत काम ही कर लो। अभी अभी मामी जी भी यहीं बैठी हुई थी, लेकिन वो कुछ देर के लिए घर चली गई हैं क्योंकि उन्हें दूध वगैरह उबालना था। और मामा जी को भी कहीं बाहर जाना है खाने के लिए, तो वो भी मेरे साथ ही बैठी थी क्योंकि मेरा मन अकेले लगता नहीं है। और जब साक्षी दी घर पर नहीं रहती हैं तो वो हमेशा मेरे साथ ही रहती हैं, लेकिन फ़िलहाल वो घर पे गई हैं। तो मैंने यहाँ पे खाना बना लिया है सारा, और किचन भी मैं क्लीन कर लूँगी साथ के साथ, क्योंकि जब तक वो लोग नहीं आते तो कुछ ना कुछ काम निपटा लूँगी तो सही रहेगा। ऐसे तो मुझे भी आराम हो जाएगा और मेरा भी काम जल्दी हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे दूध और रोटी बेटू का भिगो दिया है ताकि वो जब तक आए तो वो अच्छे से फूल जाए, उसे खाने में आराम हो, क्योंकि वो ना बिल्कुल खाना नहीं चाहता है और रोटियाँ तो बिल्कुल नहीं खाना चाहता है। तो ऐसे फूली फूली सी रहती है तो वो जल्दी से खा लेता है और मेरे लिए भी आराम होता है। तो बस यहाँ पे सारा काम निपटा लिया। और ये देखिए बर्तन से खेलना जब तक घर में रहेगा तब तक कुछ ना कुछ तो फैला मिलता ही है, कभी बर्तन, कभी घर का सामान, कभी कुछ कभी कुछ। और बस इस सोफ़े पे बैठ के वो हमेशा गाड़ी चलाता है, इसलिए इसका तो हमेशा नक्शा बिगड़ा ही रहता है। और यहाँ पर देखिए वो जाने के लिए सैंडल लेकर आया था और यहीं पे रख कर चला गया, फिर उसको स्लीपर ही पहना के भेजा क्योंकि बहुत दूर जाना नहीं है, नज़दीक में ही जाना है, बगल पीछे में ही है। और इस खिड़की से सीधे दिखता है उनका घर जिनके यहाँ बर्थडे पार्टी है। तो बस यहाँ से मैं वही वही देख रही थी कि केक वगैरह कट गया या नहीं, पर लगता है अभी कटा नहीं है, काफ़ी टाइम है अभी। तो जब तक वो लोग नहीं आते तो थोड़ा बहुत जो काम है वो मैं निपटा लेती हूँ, क्योंकि क्या है ना, जो जब हम लोग क्लिप वगैरह रबर निकालते वो थोड़ा बहुत इधर उधर बिखरा रहता है। तो सुबह भी मुझे टाइम नहीं मिल पाता क्योंकि काम से खाली होने के बाद मैं एडिटिंग करने बैठ जाती हूँ, फिर ये आता है, इसके काम के साथ साथ थोड़ा आराम, फिर शाम का काम। तो अभी मैं खाली थी, मैंने अभी ये लोग गए हैं बाहर, बर्थडे पार्टी में गए हैं, तो अभी वहाँ से आएंगे फिर खाना वगैरह खाएंगे हम लोग। मैंने किचन सारा क्लीन कर दिया है, कुछ काम अभी है, सिर्फ खाना वगैरह खाना है क्योंकि टाइम आजकल जल्दी हो जाता है। आते ही बेटू के फिर खाना खिलाओ, सुलाओ, फिर उठो, फिर वही पूजा पाठ, घर का जो थोड़ा बहुत काम होता है वो होता है, फिर खाना वगैरह बनाना। और सबसे बड़ी बात ये, अभी 8:30 हो रहा है, तो सबसे बड़ी बात ये है कि हम बेटू को फिर सुबह उठना होता है जल्दी से, तो सोचती हूँ जल्दी खिला के जल्दी फिर सुलाऊंगी तो वो फिर जल्दी उठ पाएगा, क्योंकि बच्चा है, उसे कम से कम 8 से 9 घंटे की नींद तो लेनी ही है, नहीं तो फिर उसका हेल्थ ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए इसके साथ साथ मुझे ये भी ध्यान देना है, तो इसलिए मैं सोचती हूँ जल्दी खाना बना लूँ। तो आजकल मैं खाना जल्दी बना लेती हूँ, और ताकि मैं उसको जल्दी से खिला दूँ, जो भी थोड़ा बहुत अच्छे से खा पाए, क्योंकि एक बार जो शेड्यूल बन जाएगा तो फिर उस हिसाब से वो अच्छे से कर पाएगा। सारा घर भी क्लीन कर दिया। और पता है ये जो घोंसला था ना, ये दिख रहा है, इसमें ना चिड़िया ने जो वो गौरैया थी उसने अंडा दिया हुआ, और यहाँ पे एक नया भी घोंसला लगाया है उसने। तो सारे बच्चे पूरे दिन पूरी रात चू चू करते पूरे दिन दिन ही है, रात है, सॉरी रात है ही नहीं, क्योंकि पूरे दिन ये लोग बोलते ही रहते हैं। अभी भी देखो आवाज कर ही रहे हैं ये, तो आदत पड़ गई हमेशा चुन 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 चुन, सुबह उठो तब भी चू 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 चू, दिन रात चू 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 होते रहता है इसमें। खाना बनाने के बाद जो बड़े बर्तन थे वो मैंने यहाँ पे निकाल दिया धुलने के लिए, तो अभी मैं उसको धुलूँगी भी, तब तक उसके पहले मैं मंदिर बंद कर देती हूँ क्योंकि 8:30 बज चुके हैं, तो मंदिर भी बंद कर देती हूँ। फिर उसके बाद ये बाकी का जो बर्तन है और थोड़े बहुत जो काम है वो निपटाऊँगी। और मंदिर तो वैसे भी शाम को पूजा करने के 2 घंटे या 3 घंटे बाद मैं इसको बंद कर देती हूँ। और अभी यहाँ पे सब लोग खाना वगैरह खा चुके हैं, तो बिस्तर पे सोने से पहले, मतलब जाने के बाद और सोने से पहले मैं बेटू की मालिश पर डे करती हूँ। मैं ठंड में मालिश नहीं कर पाती हूँ क्योंकि ठंड में इतना कपड़ा ये पहने होता है कि बार बार निकालना और मालिश करना फिर इसके लिए भी मतलब अच्छा नहीं होगा, तो इसलिए नहीं करती हूँ। पर गर्मी में मैं हमेशा इसकी मालिश करती हूँ, पूरी गर्मी पूरी बारिश, जब से छोटा से बड़ा हुआ तब तक मेरी आदत है बिना बिना मालिश किए मैं सोती नहीं, क्योंकि क्या होता है बच्चे दिन भर खेलते हैं तो थोड़े बहुत तो दुखते ही हाथ पैर। और ये क्या करता है, जब इसके हाथ पैर दुखते हैं तो ये सब बोलता तो है नहीं, मतलब छोटे बच्चे कोई भी नहीं बता पाते हैं कि उनको दर्द हो रहा है कहाँ, तो ये रात में ना रोता है, इसकी आदत है।
तो इससे मुझे समझ में आता है कि इसको तकलीफ़ है, तो इसलिए मैं रात को अच्छे से इसकी मालिश करती हूँ। और जिस दिन नहीं कर पाती हूँ ना, उस दिन ज़रूर ये रोता है, परेशान होता है। तो इसलिए बीच में जब इसकी भी 2 दिन तबीयत ख़राब थी तो मैंने मालिश नहीं किया था, फिर पूरी रात मुझे परेशान करता है। तो थोड़ा सा सर पे तेल रख देती हूँ, थोड़ा सा हाथ पैर मल देती हूँ, थोड़े से बैक में मैं अच्छे से मालिश कर लेती हूँ। और जब भी छोटा था तब भी ये अच्छे से मालिश कभी नहीं करवाता था। मतलब कपड़े पहना कर इसे मालिश कर दो फिर ठीक है, कपड़े खोल के आप सोचो मालिश कर दो तो नहीं करवाएगा। तो बस यहाँ पे हम लोग सोने जा रहे हैं। आज के ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करूँगी। मेरा ब्लॉग पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, और अगर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए